अगर आप डकारों से परेशान है, जिसे बेल्चिंग या बर्पिंग कहा जाता है, तो ये 4 इंपॉर्टेंट टिप्स ज़रूर फॉलो करिएगा। फर्स्ट है, अपना फूड या खाना चबा-चबा कर खाइए, जल्दी-जल्दी, घाई-घाई से मत खाइए, अच्छी तरह से मुँह में उसको चबा के खाइए। सेकंड इंपॉर्टेंट है, स्ट्रॉज़ को अवॉइड करिए, स्ट्रॉज़ से पीजिए मत। थर्ड इंपॉर्टेंट चीज़ है कि एयरेटेड ड्रिंक्स जो होती है, जैसे पेप्सी, कोका-कोला, थम्स अप, वो आपको अवॉइड करना है, बंद करना है। फोर्थ इंपॉर्टेंट चीज़ है, जब आप खाते भी हैं तो मुँह बंद करके खाइए, चबाइए, और डकार भी लेंगे तो मुँह बंद करके डकार लेना।